नमस्कार नमस्कार नमस्कार, मेरा नाम है राजीव कुमार बजाज यानी आर के बी, और मैं हूँ इस वक्त एडवोकेट प्रदीप नंबियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। आप सबको सबसे पहले धनतेरस की बहुत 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 शुभकामनाएं। दीपावली का सीजन है, धनतेरस। ऑफकोर्स धनतेरस एक्चुअली अकॉर्डिंग टू वन पर्टिकुलर वर्जन, धनतेरस इज एक्चुअली द बर्थ ऑफ द पेट्रन सेंट एंड पेट्रन देवता ऑफ all the medical sciences, Dhanvantri. In fact, if you, I don't know whether you're aware, the medical research station here at Mumbai of the Indian Navy is called INS Dhanvantri. So, aur uske baad kya hua? I think the jewelers just took over the festival of Dhanteras and it became a festival where you bought jewelry, where you wished each other that you'll get so much of money and so on and so forth, the tinkling of gold coins all over the place and so on and so forth, which is earlier there should be plates filled with gold coins. Yes. And a deep there. Correct. And slowly the gold coins have filal aap sab logon ko jai hind, jai maharashtra, jai bhavani, jai shivaji, vande mataram, vande mataram, jai hind, bharat mata ki jai, aur assalamu alaikum, sat sri akal, good evening. Chinese mein ni hao, Japanese mein konnichiwa, Pradeep ji. Amariya ko jambo to our viewers in East Africa, South Africa, the continent of Africa, wherever they speak Swahili. Wherever they speak Swahili. Oh God, I love that. I love the sound of that. I love the way the tongue rolls on the word Swahili. Yes. It's absolutely fantastic. And some very lovely people over there watching us all over Africa. We're getting a lot of response from there. So Pradeep ji, bit of a sensation really. Do you think Mr. Ajit Dada Pawar साहब मतलब क्या सोच के उन्होंने आधिकारिक तौर पर कैंडिडेट बना दिया हमारे बड़े अच्छे मित्र नवाब मलिक साहब को? मतलब वो टोटल ऑपोजिशन, ऑफिशियली ऑपोजिशन थी बीजेपी से। अमित शाह साहब ने भी बोला, देवेंद्र फडणवीस साहब तो पहले दिन से ही बोल रहे हैं कि ये दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। आशीष शेलार साहब ने बोला वी विल नॉट एक्सेप्ट इट। But I find a deathly silence on the part of all these worthies now that Mr. Nawab Malik has filled the AB form on behalf of the Ajit Dada Pawar NCP from Shivaji Nagar, Mankhur. Pradeep ji. Sir, AB form dena hi, that means Ajit Pawar ji has a total disregard of what the BJP thinks about Nawab Malik. And it was not only somebody else, it was Fadnavis, Dev Fadnavis, who was directly involved in this contest. Yes. He was totally involved in a verbal duel with Nawab Malik. And after all, we have so many cases, we have the NIA coming in, properties attached, he going to jail, and 17 months he was in jail. And it went on to such an extent that Devendra Fadnavis had to quote Bernard Shaw, that when you grapple with a pig, the pig is happy. You get dirty. Yes. So all these things happen. If the pig enjoys it, you get dirty. Yes. That's what Devendra Fadnavis ji said. बिल्कुल सर। लेकिन अभी हर कोई सोच रहा है ये हुआ क्या भाई? और विरोध, इतना टोटल विरोध होना, आशीष शेलार बार बार बोल रहे, आशीष शेलार खुद के मन की बात तो नहीं कर रहे, आशीष शेलार cannot do that. He is carrying the voice of Devendra Fadnavis. And the party high command. And the party high command that this is not acceptable. उसके बाद भी जब हुआ है, that means something is seriously not right with either Mahathir something is seriously not right in the NDA, or as I feel Ajit Dada Pawar sahab ko shayad permission de di gayi ki bhai Nawab Malik ko ticket de dijiye, hum sambhal lenge Delhi se, mujhko aisa lag raha hai. Kyunki aap ek cheez dekhiye sahab, Nawab Malik sahab ko bail mili hai health grounds pe, sehat unki kharab hai, ye kaha ja raha hai unka ek lung collapse hai, ek phefda kharab hai, kuch kar nahi sakte, chal nahi sakte, और चुनाव प्रचार में मतलब तब सेहत खराब नहीं है। आप खुद सोच करके देखिए, अभी अभी अमित शाह जी यहां पर आए थे, उन्होंने भी बहुत क्लियर कट तरीके से कहा कि नवाब मलिक को टिकट नहीं देनी चाहिए, यह ऐसा भारतीय जनता पार्टी का व्यू है, विचार है। वेल नो, द पॉइंट इज हाउ हैज ही गॉट इट, एंड इफ ही हैज गॉट इट, व्हाट इज द बीजेपी गोइंग टू डू? बिकॉज ये रैंक एंड फाइल बीजेपी पहले त्रस्त है जी, बिल्कुल। नथिंग वाज सीम्स टू बी गोइंग राइट, पार्टी विद द प्रिंसिपल, पार्टी विद अ टोटली दैट स्टैंक्स डिस्टिंक्ट फ्रॉम द अदर पार्टी विद द डिफरेंस। यस, पार्टी विद द डिफरेंस एंड ऑल दिस टाइम्स आई टॉक टू ब्रदर। वो क्या क्या था वो सर, वो लाइन जो थी आज, अरे प्रदीप जी, वो अटल बिहारी वाजपेयी जी की लाइन के, अगर अपने आदर्शों के साथ मुझको समझौता करना पड़े सत्ता के लिए,
तो ऐसे ऐसी सत्ता को मैं चिमटे से भी छूना नहीं चाहूंगा। याद रखिए, ऐसी सत्ता को मैं चिमटे से भी छूना नहीं चाहूंगा। अटल बिहारी वाजपेयी आज तक कोट करते हैं लोग, और सत्ता, और आज के तारीख में सत्ता पाने के लिए कोई भी कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार है। Let's go across. We have a very important guest with us. I think we have our very dear old friend Ali Dharuwala sahab, who was just felicitated, by the way, by Mrs. Ajit Dada Pawar for his place in the Senate. Ali Dharuwala sahab from the BJP and Nizamuddin Ibrahim sahab from the Congress. Gentlemen, how are you? Namaskar. नमस्कार सर, नमस्कार अली दालवारा साहब, कैसे हैं? नमस्कार, गुड इवनिंग प्रदीप सर, गुड इवनिंग राजीव सर, हाउ आर यू सर? निजाम साहब कैसे हैं? ठीक है सर, आवाज नहीं आ रही, साउंड बराबर। एज यूजुअल नॉट डिस्टर्बेंस। कैन यू प्लीज डू समथिंग अबाउट द साउंड जेंटलमैन? ये आप क्या करते हैं हर बार, निजाम साहब की आवाज के साथ क्यों खिलवाड़ करते हैं? एक सोची साजी, सोची समझी साजिश है। निजाम साहब यहाँ कोई बीजेपी वाला आदमी है? समझी साजिश है, जबरदस्त। कोई बीजेपी का आदमी आपके खिलाफ काम कर रहा है यहाँ पे? इनकी आवाज को दबाया जाए, इनकी आवाज को कमजोर किया जाए। सर बीजेपी वाला जहाँ रहता है वहाँ सब गड़बड़ी करता है। आपके बगल में अली दारुवाला साहब है, गड़बड़ नहीं कर रहे हैं? अरे अली दारुवाला साहब सिर्फ बीजेपी नहीं, आरएस कट्टर, आरएसएस में अपने आप को लीन समर्पित किया हुआ है। आरएसएस के लेके अली दारुवाला तक जो है सब गड़बड़ पैदा कर रहे हैं। निजाम साहब, अली दारुवाला साहब, आप दोनों को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हैप्पी धनतेरस टू बोथ ऑफ यू। और आपके श्रोताओं को जो आपके दुनिया में ये नेशन नाउ देख रहे, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, मेरे और मेरे परिवार की तरफ से दिवाली की हार्दिक शुभेच्छाएं। तो दारुवाला साहब, सबसे पहले आप, मिस्टर नवाब मलिक सर, ही इज द ऑफिशियल कैंडिडेट फ्रॉम मानखुर्द शिवाजी नगर ऑफ द अजीत दादा पवार एनसीपी। देवेंद्र फडणवीस साहब ने तो ये कहा था कि ये दाऊद के परिवार का है, दाऊद के साथ कनेक्टेड है, एंटी नेशनल है, राष्ट्रद्रोही है, देशद्रोही है। आशीष शेलार साहब ने कहा वी विल नॉट एक्सेप्ट इट, हमारा विद्रोह रहेगा इसको लेकर के। और तो और छोड़िए, अमित शाह साहब ने भी कहा था कि नवाब मलिक को टिकट नहीं देनी चाहिए। तो अब क्या हो गया सर, यू आर अ चेंज ऑफ हार्ट? एग्जैक्टली प्रदीप सर एंड राजीव सर, वाइल टॉकिंग ऑन दिस सब्जेक्ट टू यू, यू मस्ट बी अवेयर लास्ट टू इयर्स द अमाउंट ऑफ डिबेट्स एंड डिस्कशंस वी हैव हैड, nothing, the only word I can say is my neck is hanging in shame, what has been done. I do not know what was the compulsion, why Honorable Ajit Pawar ji had to take such a compromising decision. It has not gone down well with the party. Is Ashish Shelar ji, Devendra ji, besides they are very tall leaders, but on as a very mamuli human being, I had said that this is not accepted and this should not have been done. Nothing, I cannot say anything, my head is hanging in shame, that's all I can tell you sir. You know, I want to know, Ali Darwar sir, wo hi nahi hai, aap aage jaake Mumbai ke Borivali seat mein, ek nishthavant aapke Gopal Shetty ji, do bar MP, char bar MLA, usse baad 3-4 bar corporator, usi kshetra se, aap usko hata ke, magar Borivali se nahi, koi dusre andheri parla se leke ek candidate ko wahan par bhej diya hai, यानी ये क्यों आप ह्यूमिलेट कर रहे हैं अपने ही निष्ठावंत कार्यकर्ताओं को? तो ये बहुत रैंक एंड फाइल बीजेपी रैटल हो चुका है। दारुवाला साहब, प्रदीप सर, दिस टिकट डिस्ट्रीब्यूशन, द कंपल्शन, द प्रेशर, आई एम श्योर ऑनरेबल देवेंद्र फडणवीस जी, दिस थर्ड फाइनल लिस्ट व्हिच इज सपोज्ड टू कम हैज बीन सच अ फियास्को, गॉड नोज व्हाट हैज हैपेंड, एंड आई एम श्योर And I'm sure, and I'm saying with a lot of responsibility, this last minute decisions, this reshuffling and all is not going down. I am not able to comprehend. Over here, just a party spokesperson, I am not such a loose character. As something is done at the party headquarters, I come and I support it. Even if it is a wrong thing, I stand by it and I hail by it. That's not done by me. But I said, my head is in shame. What is happening, Gopal Shetty ji is a very old stalwart person of BJP. Why he was denied the ticket? What is the intelligence inputs? What is the vulnerability? Who is giving in the inputs is really a big question mark. What are these compromises that have been made? Really, I'm not part of this ticket distribution, but I can assure you, the educated people, the people who watch our show,
is really not going to take it lying down. They will be shown what they deserve to see. लेकिन दरवाला साहब आप तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से हैं, आरएसएस से हैं आप सर. आरएसएस के ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? ये भाई हमारा हम तो बड़े खुश हैं. वेरी फ्रैंकली मैं तो अंदर से तो मैं बहुत खुश हूँ. नवाब मलिक साहब हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, सीधी बात बता रहा हूँ आपको मैं. लेकिन आपने ये कहा कि ये तो देशद्रोही है, दाऊद के साथ इसका धंधा है. आई स्पोक सर. मुंबई से परिवादवाद परिवादवाद अब बहुत बड़ा इशू था. आपने परिवादवाद को बढ़ा दिया. यहाँ पर भ्रष्टाचारियों को साथ आप मींस आपको यू नो आरएसएस और जो स्टॉन्च बीजेपी वाले वो रैंक एंड फाइल पूरे रैटल्ड है. Exactly, time and again, about two tickets going in a family, the party leadership had decided one family, one ticket, one person, one post. I know what I'm talking about. Why these compromises have been made? It's really a catch-22 situation for me to answer you. Why ticket has been given to Nawab Malik? It's a surprise to me. Why? Definitely, he's a party ally, Ajit Pawarji. There is no direct intervention. Besides giving advice and showing of my resentment, there is beyond this I cannot do. But I will venomly and very vocally oppose this. And Ashish Shelar ji is getting two tickets in the family, though being a small karyakarta, is not done. These two things are not done and it has not gone down well with the party. But what is the election equation? What are the winnability results? The party people who want to get the seats, how they are doing, what mix and match policies they are doing is really beyond our comprehension. सर कॉर्पोरेशन की इलेक्शन नहीं जीत पाए थे, क्या बात कर रहे हो सर? आपने तो उसको असेंबली की टिकट दे दी. अच्छा निजाम साहब आवाज आ रही है? आ रही सर. अच्छा तो निजाम साहब, भारतीय जनता पार्टी तो ये कहती थी पार्टी विद अ डिफरेंस, हम कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते, अपने उसूलों से कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, देश हित से देशभक्ति से कभी हम लोग समझौता नहीं करेंगे. और हमारे बड़े अच्छे मित्र नवाब मलिक जी को देशद्रोही कहने के बाद उन्हीं के डिप्टी चीफ मिनिस्टर उनको टिकट दे देते हैं ऑफिशियली. और ये उसके बाद प्रफुल्ल पटेल, छगन भुजबल और एक ना और कौन और कौन गया था वहां पे अपने अजीत दादा पवार, छगन भुजबल. हाँ, प्रफुल्ल पटेल, छगन भुजबल और अजीत दादा पवार नवाब मलिक साहब के घर गए थे और बाहर आकर के उन्होंने कहा कि भाई ये तय, चाहे आशीष सेलार हो, चाहे इनके नेता फडणवीस हो, चाहे इनके देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हो, ये जो कहते हैं उसका उल्टा करते हैं. इनके यहाँ कोई वसूल नहीं है. ये सत्ता के लालची और दलाल लोग हैं. इनको सत्ता मिलना चाहिए, सत्ता की दलाली के लिए ये कुछ भी करते हैं. इनका बस चले तो दाऊद इब्राहिम को भी ला के पार्टी का टिकट दिला के उसको मंत्री बना देंगे, क्योंकि इनको पता चलना चाहिए कि सत्ता हमको मिल रही है बस. इसके अलावा कोई नियम कायदा इनके यहाँ नहीं है. आप खुद देखिए कि परिवारवाद की बात करते थे, 12 लोगों को परिवारवाद के नाम पे बीजेपी ने टिकट दिया है. वसूलों की बात करते हैं, सिंधे की पार्टी से आज जो है मुंबा देवी में टिकट इन्होंने डिलीवर किया है. अभी इनके यहाँ आज उनका चाल चरित्र और चेहरा, जो कभी अटल जी का नारा था, वो चाल चरित्र चेहरा सब बदल गया है. अब इनको नैतिकता की बात करना नहीं चाहिए और इनको इस तरह का उदाहरण अब देश के सामने नहीं रखना चाहिए. इनको उदाहरण देना चाहिए कि मैं सत्ता का दलाल हूँ, मुझे सत्ता चाहिए और पैसा कमाने के लिए चाहिए. इसके अलावा ना इनको भारत के संविधान से प्यार है, ना ये जो खुद कहते हैं, जो इनकी पार्टी के सुप्रीमो कहते हैं, जो इनके पार्टी के गृह मंत्री कहते हैं, उनके बातों पर भी ये अटल नहीं रहते. स्वयं देख लीजिए ना, मैं इसमें पार्टी अलग पार्टी से हूं, मैं कहूंगा तो इनको बुरा लगेगा. आप इनसे ही कहलवाइए कि जो इनके लाख में न्यूट्रल कैंडिडेट्स को पैदा करूंगा पॉलिटिकल सिस्टम में, 1 लाख जो परिवारवाद से दूर है
उनको मैं लेके इस देश को समर्पित करूंगा, 1 लाख ऐसे लोगों को न्यूट्रल जो परिवारवाद से कोई लेना देना नहीं है, पॉलिटिक्स से कोई, पॉलिटिकल पॉलिटिकल लोगों को पैदा करूंगा, ये मोदी जी ने कहा, ये मोदी जी के सिद्धांत के खिलाफ जा रहे हैं। हर आदमी के खाते में 15 लाख भेज रहे थे, हर आदमी को देश में नौकरी दे रहे थे, मैंने कहा ना कि जो ये कहते हैं उसका उल्टा करते हैं। अब वो 1 लाख जो पैदा करने की बात कर रहे हैं, वो लाख के बजाय 3 जीरो निकाल के 10 पे रख लेंगे, क्योंकि परिवारवाद के बगैर ये जी नहीं सकते। दूसरे के ऊपर आरोप लगाना बहुत आसान है नामबियार जी, बहुत आसान है आरोप लगाना। सारी घटनाएं डिजिटल चैनल पर दिख रही हैं, सारी घटनाएं जिनका ये विरोध कर रहे थे जब ये अपोजिशन में थे, जितनी चीजों की ये बातें करते थे, आपके सामने घटनाएं हो रही है, आपके चैनल पर सब दिख रहा है। तो नैतिकता नाम की अब कोई चीज बीजेपी के पास बची नहीं है। बीजेपी इस देश की सबसे बड़ी झूठी पार्टी है। निजाम साहब सुनने वाली बात है, निजाम साहब वही मानखुर्द से जो एनडीए का ऑफिशियल कैंडिडेट है वो सुरेश पाटिल है, एकनाथ शिंदे गुट का, और उनके सामने अजीत दादा पवार एनसीपी का ऑफिशियल कैंडिडेट नवाब मलिक है। मतलब ये क्या है यार? अरे मैं वही कह रहा हूँ, ऐसे ही दूसरा घटना और भी है, अभी कालीना में भी इन्होंने यही किया है, दूसरी जगह भी कर रहे हैं। यानी इनके यहाँ नैतिकता नाम की कोई चीज रही नहीं, जो कभी कहता था कि मैं कैडर बेस्ड हूँ, और हमारे अंदर चार चेहरा है, ये तीनों मलिन हो गया, इनके चेहरे पे काली पोत उठी, इन्हें ये बात करनी नहीं चाहिए। कालीना में क्या हुआ जानकारी दीजिए ना, क्या हुआ कालीना में? सर कालीना भी इन्होंने अभी वो सीट है सिंधे की, इन्होंने बीजेपी वाले को कैंडिडेट डाल दिया वहां, अमरजीत दूसरे को। तो ये लोग तो सिर्फ सत्ता के दलाल हैं, जहां से जीत सके बात, बाकी नैतिकता नाम का शब्द अब इनके यहाँ से निकाल देना चाहिए। क्योंकि आपको याद होगा सर, पवार जी के लिए इन्होंने जो शब्द प्रयोग किए थे गृह मंत्री ने, आज उन्हीं के सामने माथा टेक रहे हैं जी। दरवाला साहब, ये कैन यू कमेंट ऑन दिस फॉर मी प्लीज एंड फॉर व्यूअर्स? नो आई डोंट नो अबाउट कालीना, व्हाट हैज हैपेंड, बट ड्यूटी टू आई एम स्टेलिंग यू आवर सर वन सेकंड, हियर द क्वेश्चन। द क्वेश्चन इज, मिस्टर नवाब मलिक, ही इज माय फ्रेंड बाय द वे, आई एम बायस्ड इन हिज फेवर, मिस्टर नवाब मलिक इज द ऑफिशियल कैंडिडेट ऑफ द अजीत दादा पवार एनसीपी, and the official candidate of the NDA is Suresh Patil of the Eknath Shinde Sena. So what is going on here? Have you broken links with Ajit Dada Pawar? Ajit Dada Pawar ke saath kya aap jo aapke links the, aapke sambandh the, ab toot gaye? Ajit Dada Pawar ab sarkar mein nahi hai? Ab aap bolein sir, please. No, that's not it. What has happened? What is this compromise? It's really beyond my comprehension. Time and again, I said, last 15 minutes, I've been telling you time and again, we have got no words to express. We cannot repeat the same question again and again. Why this has happened is beyond our comprehension. Ajit Dada Pawar, what has compelled him to do such a thing, will be in the open. I'm not here to protect, I'm not here to speak for the NCP. BJP is in a state of shock. What different happened in Ashish Shela's case is also, we are in a state of shock. That is what I'd leave at, and I cannot go on saying something more beyond to please you as to why this has happened. So you're not pleasing me. I am as much of a shock as you are. That's Ali what Darwala I said. Why this has happened? I am beyond my comprehension. But nothing is so bad. I mean, the good part is, जैसे देवेंद्र फडणवीस जी ने कहा, आज किसानों के लिए शेती बीज कंपनी हमने जो बनाया है, शेती बीज कंपनी जो 16,000 मेगावाट किसान इस्तेमाल करते, 14,000 मेगावाट ये कंपनी यानी मुफ्त बिजली इतने सारे शेतकरियों को देने वाले हैं, दैट्स अ ग्रेट न्यूज फॉर द शेतकरी। और उन्होंने कहा आगे जाके 12 घंटा इलेक्ट्रिसिटी दिन में शेतकरी को प्रदान करेंगे। ये फडणवीस जी ने कहा कि शेतकरी के प्रति हमारा जो संकल्प है, और वो महायुद्धि के माध्यम से ही 14 करोड़ जो यहाँ के जनता है महाराष्ट्र का, उन जनता का विकास होगा। दैट इज अ ग्रेट स्टेटमेंट दरवाला साहब फ्रॉम देव फडणवीस जी, whom you call a विकास पुरुष। सर महाराष्ट्र, द पोर्ट्स, द रेलवेज, द एयरपोर्ट्स,
आई विल नॉट गो इन टू द नेटिकलीज बिकॉज देन यू नो राजीव सर विल से ये एयरपोर्ट्स पहले से थे, ये ज्यादा कुछ बड़ा काम नहीं हुआ है. एडिशनल रोड्स दैट वी हैव एडेड इन महाराष्ट्र, द टोल्स दैट हैव बीन अबॉलिश्ड, देयर इज अ लॉट ऑफ डेवलपमेंट हैपनिंग. राजीव सर, प्रदीप सर, लुक अराउंड, बी नॉन बायस, द मार्केट इज बूमिंग. अभी नाउ द कांग्रेस फ्रेंड ऑफ माइन विल से कि आपने 2 करोड़ लोगों की जॉब, अरे सर सरकार में इतना जॉब्स नहीं है. बाहर जो फ्लैगशिप प्रोग्राम्स हो रहे, जो एवेन्यूज ओपन हो गए हैं बिजनेस के, सर लोग काम करने के लिए अवेलेबल नहीं है. यहाँ पे जो मॉल्स खुले हैं, नए नए एयरपोर्ट्स और नए नए जो बंदरगाह खुले हैं सर, वहाँ पे जो रिक्रूटमेंट ड्राइव चला है उसको आप लेकर देखिए. देयर इज नॉट इनफ मैन पावर. इफ यू से ग्रेजुएट है उसको सरकारी नौकरी करना है और वो सरकारी नौकरी नहीं मिल रही है, सर बाहर जाके बिजनेस का एवेन्यू देखिए. होटलों में बैठने के लिए जगह नहीं है, ट्रैफिक सिग्नल क्रॉस करने के लिए 3-3 सिग्नल लग रहे, हर किसी के पास बाइक है, हर किसी के पास बिजनेस है, हर किसी की दुकानदारी अच्छे से चल रही है. महाराष्ट्र इज बूमिंग. इट इज योर प्रस्पेक्टिव, ये आपका नजरिया, आप कैसा देखना चाहते. जॉब मांगने वाले जॉब देने वाले बन गए सर. महाराष्ट्र का बूमिंग फिगर्स है, इंडिया नंबर 5 से नंबर 3 होने के ऊपर है. ये आम जनता, ये जनता जनार्दन, ये कष्टकारी लोग, मेहनत करने वाले राजीव सर, प्रदीप सर, आप जैसे मेरे जैसे लोग, ये जो बिजनेस कर रहे हैं महाराष्ट्र के अंदर, जहाँ पे एक जो उन्नति का माहौल है इसे आप देखेंगे और महाराष्ट्र और साथ साथ में मेरा देश 2047 तक नंबर 1 बने सिवा नहीं रहेगा. जी, but one thing over there, you are being very unfair to me. Look at him, yeah. He always pulls my leg. This Ali Darwala. I don't know why he does that. Darwala sahab aur apne Nizam sahab suniye. Sir, it is absolutely true. Abhi jo Darwala sahab ne kaha, jahan tak airports ka sawal hai, Ratnagiri, Amravati, Kolhapur, Jalgaon, Nashik, Nanded, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uske alawa do aur airport hai, jinka naam mere ko yaad nahi aa raha hai. 8 के करीब जो एयर स्ट्रिप थे MIDCs में, उनको ऑपरेशनल कर दिया गया. देयर आर 16 अदर एयर स्ट्रिप्स बाय द वे डेटिंग बैक टू द सेकंड वर्ल्ड वॉर व्हिच स्टिल हैव टू बी रीएक्टिवेटेड. तो मेरा ये कहना है कि जो पुराना एक आइडिया था छोटी छोटी एयरलाइंस का वगैरह वगैरह, उसको मुझे ऐसा लगता है कि उसको रीएक्टिवेट करना पड़ेगा. बट आई डाउट इट वेरी मच इफ पीपल वुड बी विलिंग टू इन्वेस्ट इन एयरलाइन एट द मोमेंट कंसीडरिंग व्हाट इज हैपनिंग, क्योंकि हालत बहुत खराब है सर एयरलाइंस की. एयर इंडिया भी कैसे चल रही है, विस्तारा भी कैसे चल रही है, इंडिगो कैसे चल रही है, सबको मालूम है. बहुत बहुत हालत खराब होने वाली है. तो निजाम साहब, आप ये बताइए, जहाँ तक बाकी सब चीज़ों का सवाल है, चलिए तो नवाब मलिक साहब की बात हो गई, विनोद छिलार, आशीष छिलार साहब की बात हो गई, शाइना NC नेशनल स्पोक्स पर्सन फॉर द BJP एकनाथ शिंदे साहब की टिकट से लड़ रही है मुंबा देवी में, मतलब अजीब गरीब मसला है हमारे अमीन पटेल के खिलाफ, वो तो खैर छोड़िए. लेकिन जहाँ तक विकास का सवाल है, भारतीय जनता पार्टी की एक लिस्ट है साहब कि हमने इतने एयरपोर्ट बनाए, शेतकारियों के लिए 125 के करीब हम अलग अलग इरिगेशन प्रोजेक्ट्स लेकर के आए, ये किया हमने, वो किया, 1 रुपए का बीमा वगैरह वगैरह वगैरह. तो निजाम साहब, क्या उससे और लाड़की बहन योजना, उससे क्या आपको लगता नहीं है कि लोगों का जो मन है वो बन गया है कि बीजेपी को सपोर्ट करें, बताएं निजाम साहब. सर, लाडकी बहन योजना और लाडकी भाई योजना ये सब साइड में रख दें, आप इनसे पूछिए कि कहां से लाएंगे. ये 16 से ज्यादा बड़ी कंपनियां सब गुजरात चली गई, सब लेके गए, अभी यहाँ खाने को पैसा नहीं. वो कह रहे हैं कि रोजगार देने वाला जो है नौकरी देगा. अरे जब यहाँ कुछ बचेगा तो रोजगार देगा ना. सारा का सारा उठा के जा रहा है. खुद मराठी मानुष बीजेपी को मारने की तैयारी में है. अभी इनको मालूम नहीं है कि सबसे ज्यादा आत्महत्या गुजरात और जो है महाराष्ट्र में हो रही है. जितनी बड़ी कंपनियां हैं, आप अपने यहाँ चैनल पर देख लीजिए कि सारी बड़ी कंपनियों को इन्होंने गुजरात शिफ्ट कर दिया. कहां से डेवलपमेंट करेंगे. 2.5 लाख करोड़ रुपया महाराष्ट्र के ऊपर कर्जा हो गया है. ये कर्जा 2 महीने के बाद ब्याज देने को पैसा नहीं इनके पास. इनका मंत्रालय तक गिरवी हो चुका है, मंत्रालय तक. तो ये लाएंगे कहां से. अनाउंस करना चुनाव से पहले सब अनाउंसमेंट हो रहा है. सर, पैसे मिल रहे हैं बैंक अकाउंट में, जा रहे हैं ना पैसे. तो 5 साल से सरकार थी, उस दौरान करना चाहिए ना. और बैंक अकाउंट में पैसे गए हैं. कैंडिडेट्स का सवाल है. अभी साइना NC और इनका स्टेटमेंट है आज इनके एक नेता का कि हमारे पास लोग बहुत है, मैं सबको आयात कर रहा हूँ, दूसरों के पास भेज रहा हूँ.
सिंधे को भेज रहा हूँ, दूसरे लोग चाहे तो हमारे यहाँ से ले जाके टिकट ले ले, क्योंकि हमारे पास स्कोप नहीं है। तो जिसके पास कोई स्कोप नहीं है उनके यहाँ झूठ का एक स्कोप है, वो चाहे जितना बढ़िया तरीके से बोल लीजिए, क्योंकि उसकी ट्रेनिंग नरेंद्र मोदी जी से लेके फडणवीस जी तक बिल्कुल झूठ बोलने की ट्रेनिंग है, उसमें जहां फिट बैठता है वहां झूठ बोल के बता देते हैं। अरे धरातल पर दिखना चाहिए ना, जिन कंपनियों की बात है जहां से आप नौकरी देने की बात कर रहे हैं कि लोगों को रोजगार दूंगा और वो नौकरी देंगे, रोजगार के लिए क्या संसाधन है आपके पास? ये जो दो चार रोड या दो चार एयरपोर्ट बना रहे हैं इनमें महाराष्ट्र के 13 करोड़ गरीबों के लिए कोई स्कोप नहीं है, इसमें महाराष्ट्र के अंदर जो करोड़पति अमीर है उनके लिए स्कोप है। देखिए बीजेपी का कहना है कि आप गिनाते हो 4 इंडस्ट्री जो बाहर गए, टाटा एयरवेज आप गिनाते हो, वेदांता फॉक्सकॉन ड्रग पार्क ये सब गिनाते हो, मगर 8 इंडस्ट्री 80,000 करोड़ लेके यहाँ पर स्थापित हो गए, 7,000 करोड़ पुणे में, 2-3 दिन पहले चकन में 7,000 हुंडई का प्लांट लगा हुआ है, बिल्कुल दारूवाला साहब के घर के बगल में, दारूवाला साहब के घर के बगल चकन का प्लांट है, हुंडई के 7,000 करोड़, 80 RRP सेमीकंडक्टर, JNW ग्रीन मोबिलिटी, परनॉड रिकार्ड, अवांडा इलेक्ट्रो, ये कितने एम्प्लॉयमेंट है, और जो ये एम्प्लॉयमेंट के बाद पोर्ट है, देवेंद्र फडणवीस का कहना कि 20 साल आगे हम स्टेट में है बाकी सब स्टेटों से, 20 साल आगे इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, निजामुद्दीन जी इतना बड़ा रिपोर्ट काट रहे वहां का, गुजरात शिफ्ट कर दिया, आज जिन किसानों को बात कर रहे हैं कि किसानों के लिए हम डेवलपमेंट करेंगे, वो किसान सीधा सीधा आत्महत्या कर रहा है सर। लाडली बहना के लिए मैंने पहले ही कहा कि 1 लाख से ज्यादा मेरी बहना जो महाराष्ट्र की हैं, जो आज मिसिंग है, सरकार उनको अब तक खोज नहीं पाई है, पहले उसको लाके लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर ले, उसके बाद लाडली बहना को पैसा बांटे। ये सब चुनावी एक जुमले हैं, जैसा कि इनके चुनावी वीर जो हैं आदरणीय गृह मंत्री महोदय अमित शाह जी, जैसे वो कहते थे कि वो सब जुमला है जो हमने 15 लाख कहा ये कहा, तो ये भी सब जुमला ही है सर, क्योंकि ये सब इलेक्शन के दौरान अनाउंस हो रहा है, यानी इलेक्शन का उनको पता था, 1 महीना लेट कराया जानबूझ के ये देखने के लिए कि हम क्या क्या स्कीमें बता सकते हैं। लेकिन महाराष्ट्र की जनता बहुत समझदार है, बहुत जागरूक है, बहुत ईमानदार है, यहाँ की जनता इनको बेहतरीन सबक सिखा देगी, वो देख रही है कि किस तरह गुंडों के साथ हाथ मिला रहे हैं, देख रही है कि किसका किसका विरोध करके सत्ता में बने रहने के बाद अब उन्हीं के साथ सत्ता में जाना चाह रहे हैं, किस तरह शरद पवार को गाली दे रहे थे बाद में उन्हीं के शरण गच्छ जा रहे हैं। तो ये जो सब चीजें जो घटनाएं हो रही हैं वो सब चुनाव से रिलेटेड हैं, इसलिए महाराष्ट्र की जनता कितना विश्वास करेगी वो आपको 23 तारीख को दिख जाएगा सर। जी अली दरवाला साहब, वन स्मॉल थिंग ओवर हियर, देयर आर टू थिंग्स एक्चुअली। One, Mr. Modi needs to be congratulated for 2 things, very important. One is the meeting which took place at Kazan, the BRICS meeting, that was fantastic. India re-established its position as one of the leaders of the world, and the India-Canada dispute, Hindustan aur Canada ke beech mein jo Khalistan ko lekar ke jo dispute chal raha tha, uske tahat ab kya hua hai ki BRICS countries ne ye tay kar liya hai कि इंटरनेशनल सिक्योरिटी करेंसी जो है वो डॉलर नहीं रहेगी, वी गॉट टू वर्क दैट आउट, एंड ऑल दी अरब कंट्रीज आर बाय द वे विद ब्रिक्स, फैंटास्टिक। ये कैसे हो गया मेरे को समझ में नहीं आया सर, बस ये तो बहुत बड़ी चीज हुई है। आप ये देखें कि पूरे विश्व के जितने भी मुस्लिम मेजोरिटी देश हैं, मुस्लिम बहुमत वाले जो देश हैं, सब हिंदुस्तान के साथ है, पाकिस्तान को छोड़ के, अपार्ट फ्रॉम पाकिस्तान वी गॉट वेरी गुड रिलेशंस विद ऑल मुस्लिम कंट्रीज ऑल ओवर द वर्ल्ड, दैट इज नंबर वन। नंबर टू, चाइना के साथ जो डील हुई है, टू गो बैक टू द प्री अप्रैल 2020 पोजीशन, इट इज ऑलमोस्ट डन। आज जो है द लास्ट चाइनीज ट्रूप्स एंड द लास्ट इंडियन ट्रूप्स हैव विड्रॉन, दे हैव गॉन बैक टू द अप्रैल 2020 पोजीशन आज की तारीख में, सो साई ऑफ रिलीफ ओवर देयर। बट नंबर थ्री, एज वी ऑलवेज टॉक, अली दरवाला साहब ये सब तो ठीक है, चलिए बहुत अच्छा है, ऐसे न जाने कितनी मरतबा इंदिरा जी ने भी किया, राजीव गांधी जी ने भी किया, नरसिम्हा राव साहब, और नरसिम्हा राव मस्ट बी गिवन क्रेडिट, जो नरसिम्हा राव साहब ने जो करार किया चाइना के साथ, जो आज तक कायम है सर, इसका जिक्र मैं मुझे बड़ा अजीब लगता है कि कांग्रेस को लेना चाहिए, कांग्रेस शुड टॉक अबाउट द फैक्ट दैट इट इज नरसिम्हा राव हु साइंड अ ट्रीटी विद चाइना, नो लाइव एमिनेशन एट द चाइना इंडियन बॉर्डर। चाइना और हिंदुस्तान के बॉर्डर पर सर 1900
1987 के बाद एक भी गोली नहीं चली है, उसका पूरा श्रेय जो है वो नरसिम्हा राव जी को जाता है। Nobody is allowed to carry live ammunition. No army, not the Chinese army, not the Indian army, which is something which should be talked about. That is number one. लेकिन ये सब ठीक है सर, आप लड़की बहन योजना कर रहे हैं, लड़का भाऊ योजना कर रहे हैं, लड़का शेतकारी योजना कर रहे हैं, लेकिन सर 1,500 रुपये आप दे रहे हैं महीने का, दूसरी तरफ आप शायद 8,000 रुपये देंगे किसानों को, कुछ और देंगे, लेकिन सर GST आपने लगा दिया हर चीज़ के ऊपर, सर दूध के ऊपर, मक्खन के ऊपर, घी के ऊपर, हर चीज़ के ऊपर तो आपने GST लगा दिया है। फर्टिलाइजर, खाद की कीमत इतनी ज़्यादा बढ़ गई, इतनी ज़्यादा बढ़ गई, हालत खराब हो गई है। सर बिजली की कीमत इतनी बढ़ गई है, हाँ मैं मानता हूँ आप सुबह बिजली दे रहे हैं, पहले रात को बिजली आती थी, किसान को रात को जागना पड़ता था अपने खेत में पानी डालने के लिए, आज की तारीख में आप सुबह दे रहे हैं, बट द प्राइस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज सो हाई, मतलब एक हाथ से आप 1,500 रुपये दे रहे हैं और दूसरे हाथ से आप 8,000 रुपये ले रहे हैं। Exactly. Now, see, this is the kind of debate I would love to answer. This is what I'd like to anticipate on international things that are happening. Over here, Honorable Jai Shankar Ji, when he came back, we spoke on this. You said this particular meeting, which was supposed to first take place in Pakistan, which took place. He was there as a guest of the summit and not of Pakistan. After that, the Kazan meeting and what has happened, the de-escalation of China. The diplomacy, what the Honorable Prime Minister has been following, and the end follow-up which our Foreign Minister is doing, and the positive atmosphere. Jab main kehta hu na, sahab, I'll just finish it in Hindi, I'll tell you why. Because ye jo mahol India ke andar, bahar ke deshon ko dikhne mein aa raha hai, wo bol rahe ki ye country, aaj third term, Narendra Modi ji ko elect karke lai. यहाँ पे स्टेबल गवर्नमेंट है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए एक कंड्यूसिव, एक बहुत ही बेहतरीन माहौल है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स इंडिया में आना शुरू हो गया। बेशक महाराष्ट्र से, अगर आप बोल रहे 16 छोड़ो, एक भी कंपनी अगर महाराष्ट्र से गुजरात नहीं जाना चाहिए, बेशक गुजरात ये कोई पाकिस्तान में नहीं, हमारे भारत में है, और गुजरात की भी जो रहवासी है हमारे भाई है सर, नहीं जाना चाहिए, आ जाएंगी, अब सबर करिए। जो 2-2.5 साल उसके पहले जो यहाँ पे टर्मोइल था, महाराष्ट्र में शॉर्टेज था, लेबर का प्रॉब्लम था, एक यहाँ पे हाई एक्सपेंस है, शायद ये कारण की वजह से ये शिफ्ट हुआ रहेगा, मगर ओवरऑल अगर आप देखते, मुस्लिम कंट्रीज आज मोदी जी को इंडोर्स कर रहे, अमेरिका, कैनेडा, हमारा स्टैंड रशिया के बारे में लोग बोले ये रशिया की तरफ झुकते हैं, हमारा स्टैंड जो नरेंद्र मोदी जी ने कहा क्या शांति दूत हम है, वॉर के खिलाफ है, रशिया से भी अगर हमारे बायलैटरल बिजनेस संबंध रहेंगे तो वहां पर भी उन्हें डांटा क्या भाई वॉर से आप परहेज करो, मित्र का हाथ बढ़ाओ, 3 साल हो गए सर जाने जा रही है सर। इसराइल के ऊपर स्टैंड हमारे प्राइम मिनिस्टर का क्लियर था। आज G20 के लिए जो काम भारत देश में किया, पॉजिटिवली सुनिए सर, अफ्रीका लास्ट 30 ईयर्स कतार में खड़ा था कि भाई हमें G20 का मेंबर बनाए, हाँ करते भाई, अगले टाइम करते, अगले साल करते सर, अफ्रीकन कंट्रीज को G20 का मेंबर बनाया गया, ये देश में ये सारे डिसीजंस हो रहे। बेशक कुछ बातें हैं जैसे ये नवाब मलिक इशू, ये आशीष शेलार इशू, ये छोटे मोटे बात सर होते रहते, पर ओवरऑल अगर आप देश का माहौल देखेंगे, डायस्पोरा देखेंगे, इन्वेस्टमेंट इन इंडिया देखेंगे, वर्ल्ड ओपिनियन देखेंगे, आज 60 से हम टॉप 5 में, टॉप 5 से टॉप 3 में आने के लिए है, फिर नंबर 1 बनेंगे। बेशक GST पेट्रोल के साथ नहीं है, मगर दूध पे है, दही पे है, फर्टिलाइजर पे है, वो नहीं होना चाहिए, जीवन आवश्यक वस्तु को इससे बाहर निकालना चाहिए। GST काउंसिल के अंदर ये बात, राजीव सर मैं आपको आश्वासन के साथ कहता हूँ, आई विल सेंड दिस टू द फाइनेंस मिनिस्ट्री, जो जीवन आवश्यक वस्तु है उसे आप GST से बाहर रखिए, रोजमर्रा की जिंदगी को सस्ता दीजिए, ये सब जो आप मांग रहे हो ना सर, ये बेसिक चीज है, ये हमारी सरकार हो, कांग्रेस की सरकार हो, ये जनता का हक है, जनता जनार्दन अगर आपको मतदान देती है तो ये देना हमारा कर्तव्य है, हमारा ये धर्म आप है। कर रहे हो, आप जो फार्मर्स के देख रहे हैं, फार्मर्स के आप कर रहे हो, नो अली दलवाला साहब, यू आर डूइंग, जहां आपने 44 लाख फार्मर्स का 65,000 करोड़ जीरो बिल कर दिया है, 65,000 करोड़ आपने शेतकरी का बिल जीरो कर दिया है, आपने वाधवान पोर्ट में, देवेंद्र फडणवीस जी कह रहे हैं कि वाधवान पोर्ट 76,000 करोड़ इन्वेस्टमेंट, महाराष्ट्र को 20 साल आगे
इकोनॉमिकली आपने बाकी स्टेट से आगे लेके गए हैं, ये फंडामेंटल्स आपने कहा और वो साइक्लिक डेवलपमेंट। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट इश्यूज जो नाना पटोले जी ने कहा कि स्कूल में, गवर्नमेंट स्कूल में टीचर नहीं है दारूवाला साहब, 50,000 टीचर्स के पोस्ट अभी तक वेकेंट है, यहाँ पर आपको कुछ करना पड़ेगा दारूवाला साहब, ये बहुत बड़ा इश्यू है। टीचर्स का करीबन 50,000 पोस्ट अभी तक वेकेंट है और गवर्नमेंट स्कूल्स में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, शेतकरी का आप कर रहे हो बट गवर्नमेंट स्कूल में भी करना चाहिए, पब्लिक स्कूल में लाइट नहीं है दिन में। And how many schools are closed down, Pradeep ji? I think there has been, but the teachers are teachers are out on the street. Bola at least 50,000 हमारे vacancy तो भरो और teachers की salary तो कर दो sir, तनख्वाह तो दे दो। ये थोड़ा आपको ध्यान देना पड़ेगा। निजाम साहब कुछ बोल रहे हैं। दरवाजा साहब जरा कंप्लीट करें ना, एक मिनट दरवाजा साहब बोले तो उसको कंप्लीट करने दो, ये आंसर साथ में दरवाजा साहब इन्हें निजामुद्दीन जी जरा दो मिनट रुकिए ना, इनका जवाब तो सुनने दो उसके बाद आपके पास आते हैं। दरवाजा साहब करेक्ट, यू आर राइट, टीचर्स की सैलरी नहीं हुई है, यहाँ पे क्लोज टू 800 सरकारी स्कूल बंद हो गई है, यहाँ पे स्टूडेंट्स आ नहीं रहे हैं, मगर एट द सेम लेंथ एंड ब्रेथ में आपको ये कहने में खुशी महसूस होती है, लड़कियों के लिए स्कूल में तो एजुकेशन फ्री था, हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन जो प्राइवेट स्कूल और कॉलेजेस में है हमारी महाराष्ट्र सरकार ने इलेक्शन के पहले उसे मुफ्त फ्री अनाउंस किया। मेरी बहन ये महाराष्ट्र में एजुकेशन मुफ्त पाएंगी, ये कोई छोटी बात नहीं है। बेशक वहां पर अगर टीचर्स नहीं है वो स्कूल्स बंद पड़े हैं, मगर केवल जो स्कूल्स चालू है जहाँ पे सरकारी स्कूल में आज भी लोग अगर जाना चाहते हैं गोर गरीब के, उनके बच्चों को एजुकेशन मिलना चाहिए, दर्जेदार टीचर्स वहां पे रहना चाहिए। मैं आपके बात से बिल्कुल सहमत हूँ, मगर आजकल सरकारी स्कूल्स में माँ बाप अपने बच्चों को पसंद नहीं करते, थोड़ी फीस अगर ज्यादा भी है तो प्राइवेट स्कूल्स में वहाँ पे एनरोलमेंट ज्यादा है, मगर वाई नॉट लाइक अमेरिका पब्लिक रन स्कूल जो से गवर्नमेंट स्कूल्स कहते हैं उसको अगर हम सुधारते, या उसके अंदर कोई प्राइवेट इंटरेस्टेड जो लोग हैं जो प्राइवेट स्कूल्स को एक अच्छी तरीके से चला सकते, वो प्रॉपर्टी जो इतनी प्राइम प्रॉपर्टीज है वहाँ पर अगर कोई प्राइवेट स्टेक होल्डर्स लेके उसे गवर्नमेंट के जो स्टूडेंट्स है उसको फ्री एजुकेशन दे सकते, तो वो एवेन्यू को भी हम एक्सप्लोर कर सकते हैं जनाब जी। दरवाल निजामुद्दीन साहब बीजेपी का कहना है, फंडामेंटल जी का कहना है, हमने अगर कांग्रेस को हरा दिया तो संविधान अपने आप जीवित होता है, संविधान अपने आप जीत जाती है, संविधान नष्ट नहीं होता, संविधान ज्वलंत हो जाता है, कांग्रेस है जो संविधान का खात्मा कर रहा है। निजामुद्दीन जी सर, कांग्रेस ही है जो इस देश की संप्रभुता और जो है संविधान को बचा कर रख रही है। आज संविधान की देन है जो मोदी जी चुनाव लड़ने गुजरात से यूपी चले गए, और अगर इनका बस चले आरएसएस वालों का तो जैसे पहले बजाज सर ने कहा ना कि मुसलमान और पाकिस्तान जिस दिन इनकी डायरी में कम हो जाएंगे उस दिन ये कारपोरेशन का चुनाव भी नहीं जीत पाएंगे। सर संविधान से इनका क्या लेना देना है, इनके बाप दादा संविधान के लिए कभी लड़े क्या? मुल्क को आजाद कराने के लिए जब सारा देश लड़ रहा था हिंदू मुसलमान सिख ईसाई पारसी, तो इनके लोग अंग्रेजों की दलाली कर रहे थे, तब ये अंग्रेजों के तलवे चाट रहे थे जो आज संविधान हत्या दिवस, संविधान हत्या दिवस मनाएंगे, हर साल मनाएंगे संविधान हत्या दिवस कर दिया। और सारा संविधान आप देश का देखिए कि बातें संविधान के आड़ में करते हैं और संविधान के विरुद्ध जाके काम करते हैं, ये बात देश का संविधान मानने वाला जो तबका है आप उसका सर्वे करा के इनको एक आईना दिखाइए कि कितनी सच्चता से ये वो लोग बात कर रहे हैं जिन्होंने संविधान की कभी शपथ ली और इनकार कर दिया। हत्या दिवस मनाएंगे निजामुद्दीन जी, संविधान हत्या दिवस मना रहे हैं, डेट भी अनाउंस कर दिया और जाकर बाबरी मस्जिद डिमोलिश करते हैं। तो ये संविधान के जनक को बर्बाद करने वाले लोग हैं, इनको संविधान से इनके बाप दादा को कभी नहीं इंटरेस्ट था, ये तो झूठे लोग हैं, ये झूठे लोग। 1,40,000 लोगों को अरेस्ट किया था, 1 करोड़ लोगों का नसबंदी कराया था, 1 करोड़ लोगों का नसबंदी कराया था जबरन, हत्या दिवस मना रहे इसके लिए। अमित शाह जी का कहना है देखिए ऐसा है कि पूर्व में क्या घटनाएं घट गई, इनको 10 साल बाद इन्होंने कौन सा डेवलप कर दिया, कुछ लेना देना आज सुनिए, आज इनके दो एलआई झूठी है,
और संविधान की हत्या हम कर रहे हैं और हमारे बाप दादा को आजादी से कुछ लेना देना नहीं है सर। ये कांग्रेस का जो ये मोशन है ना सर, उनको ज्यादा से निकल रही है ना सर, ये पब्लिक जनता जनार्दन इन्हें सबक सिखाएंगी सर। 24 दिन की तो बात है सर, क्यों एक मेक के साथ किसी के बाप दादा पे आप जा रहे हो सर? कौन किसमें इन्वॉल्व था, कौन नहीं था, नसबंदी किसने कराई सर, ये पब्लिक जानती है सर। इसमें डिबेट में कंस्ट्रक्टिव डिबेट करिए सारे कंस्ट्रक्टिव डिबेट करिए सर। महाराष्ट्र में जो खुशहाली है, दिवाली की जो यहाँ पे माहौल है, जो यहाँ पे इकोनॉमी है सर, गोल्ड का रेट देखिए सर, शेयर्स का मार्केट देखिए, खाली उठ के अदानी अंबानी को गाली देना, राहुल गांधी जी घूम रहे सर, राहुल गांधी जी को झूठ बोल रहे सर। सब सुनिए सर, सुनिए ना सर, अली धारीवाला साहब अभी 4 दिन में पूरी की पूरी मार्केट क्रैश हो गई। कैंडिडेट कह रहे सर, आपके कांग्रेस के कैंडिडेट कह रहे सर, सुनिए ना, बोलते क्या, प्लीज राहुल गांधी आप आइए मत यहाँ पे कैनवसिंग करने के लिए, जा राहुल जी गए वहां का कैंडिडेट हार गया सर। मेहरबानी करिए ये आप बंद कर दिए सर, ये सुन सुन के लोग पक गए, क्या बीजेपी झूठी है, आजादी में हमारा कोई योगदान नहीं है, और ये सब जो दिख रहा है ये आर्टिफिशियल है, भारतीय जनता पार्टी का कोई रोल नहीं है। आज सेंसेक्स 80,000 क्रॉस किया, गोल्ड 80,000 क्रॉस किया, दिवाली का जो माहौल है, यहाँ पे जो पॉजिटिविटी है, मार्केट बूम हो रहा है सर, ये बस किस लिए हो रहा है? बस ये ऑटोमेटिक ही हो रहा है सर। आप ये सर कबूल करना शुरू करिए, नौकरी मांगने वाला नौकरी दे रहा है, गली गली में बिजनेस बूम हो रहा है, दारुवाला साहब खरीदने के लिए वेटिंग पीरियड है सर। लेकिन दारुवाला साहब आज की तारीख में ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट जो है पहले पूरी मार्केट क्रॉस हो गई, पूरी मार्केट सर वो होती है सर, दिवाली का 10 लाख करोड़ से ज्यादा 4 दिन में वो बोल रहे हैं कि बहुत आगे जा रही है सर। मार्केट से क्या लेना देना आपको? निजाम साहब दारूवाला साहब बड़े अमीर आदमी है, वो मार्केट में उनका कोई दारूवाला साहब की सेटिंग हो गई, पार्टनरशिप मिल गई, दारूवाला साहब खुश है, मुस्कुरा रहे जी। हम भी चाहते हैं दारूवाला साहब। दारूवाला साहब ये तो बता दें, आज की तारीख में स्विगी और जोमैटो के जो डिलीवरी बॉय है, कोई बेचारा ग्रेजुएट है, कोई पोस्ट ग्रेजुएट है, कोई इंजीनियर है सर, उसने इंजीनियरिंग की पढ़ाई करी खाना डिलीवर करने के लिए? आप मुझे बताओ सर कहाँ है मेरा तो जॉब सर, ये तो बताइए। चलिए ठीक है, मैं मानता हूँ गवर्नमेंट सर आई एग्री विद यू, गवर्नमेंट कैन नॉट गिव द जॉब, बट देयर इज नो गवर्नमेंट जॉब सर। सर गवर्नमेंट जॉब की मैं बात नहीं कर रहा, आपने क्या किया है, यू लुक एट ऑल द छोटी छोटी जो किराने की दुकानें हुआ करती थी वो सारी बंद हो गई है, द शॉप्स अराउंड द कॉर्नर लाले की दुकान जो हुआ करती थी, बनिए की दुकान सारी बंद हो गई है। आज की तारीख में सर After demonetization, people have still not recovered. Sir, 1 लाख से ज्यादा धंधे बंद हो गए, वो दोबारा रिकवर नहीं हुए, उसके लिए कुछ करना पड़ेगा। दारूवाला साहब, you have to recognize the danger we are in. Please, बोलिए सर। दारूवाला साहब, राजीव सर, आप अग्री करें या नहीं करें, मार्केट क्या कहता है? कोविड से बाहर जितना स्पीड से भारत बाहर निकला है, हिंदुस्तान बाहर निकला है, इंडिया बाहर निकला है, आज तक यूरोपियन कंट्रीज वहां से अभी तक बाहर नहीं निकल पाए सर। राजीव सर आप अग्री करेंगे, नेवरदलेस इट्स अ डिबेट, इट्स योर जॉब टू डिबेट एंड यू हैव टू ब्रिंग अप पॉइंट्स, बट इंडिया इज द ओनली कंट्री दैट डिड नॉट ओनली सर्वाइव, यहाँ पे लोग अपनी सांस थम के बैठे थे, क्या इंडिया अब बर्बाद हो गया? 140 करोड़ जनता कोविड से कैसे मारामारी करेंगी, क्या करेंगी? ये लोग तो अभी खलास हो गए, अभी ये लोग यहाँ पे तबाही होएंगी, यहाँ पे लाशों की ढेर लगेंगी सर। यहाँ पर हम तो अपने आप को नहीं संभाले, ये इसका क्रेडिट अकेला मोदी जी को नहीं है, ये भारतीय जनता, ये भारत के जो नागरिक है, आप है, नहीं है, यहाँ पे हमारे साहब है जो यहाँ टीवी पे बैठे सर, मार्केट को बल्कि रिवाइव नहीं किया, वर्ल्ड को वैक्सीन देने वाली इंडिया है सर। ये कहते स्टील फिस्ट, इसे कहते एडमिनिस्ट्रेशन, इसे कहते शासन चलाना, ये इंडिया है और ये सिर्फ और सिर्फ मुमकिन है मोदी जी के नेतृत्व में सर। यहाँ का नागरिक पागल नहीं है सर, थर्ड टर्म किसको देने के लिए? आज ऑनरेबल जवाहरलाल नेहरू जी के बाद, इंदिरा गांधी के बाद अगर कोई यहाँ पे नेता है जिसके अंदर जनता को विश्वास है तो वो ऑनरेबल नरेंद्र मोदी जी है सर। यू नो निजामुद्दीन साहब, बात यह है कि बीजेपी का कहना है, देवेंद्र फडणवीस जी का कहना है ये गति वाला सरकार है, 2.5 साल पहले स्थगति वाला सरकार था, हर प्रोजेक्ट को रोको, रोड को रोको, ब्रिज को रोको, पोर्ट को रोको, जो भी डेवलपमेंट काम है उसको रोको, फेसबुक लाइव से आप चला रहे थे सरकार को 2.5 साल पहले, आज सरकार आपके दार में,
जो बाला साहब ठाकरे जी का सपना था, बीजेपी मोदी जी का सपना, जहां सरकार अपने दार में आ रहे, तो ये चेंज है। घर पे फेसबुक चलाना और आज सरकार आपके दरवाजे पर खड़े हुए आपसे पूछ रहे। बोले बोले दरवाजा साहब, कुछ बोलना चाहते थे आप? बोलो बोलो प्रदीप सर, राजीव सर, यू नो इज नॉट माई स्टाइल, ये मेरा तरीका नहीं है एक बात करने का, मगर हकीकत में मालूम क्या हो रहा है। ऑनरेबल जो है आपके स्क्रीन पे, आप जिसका चेहरा देख रहे हो ऑन द राइट साइड, मिस विज ऑन योर लेफ्ट साइड, सर यहाँ पे बैग लेकर जाओ और अपना टिकट लेकर आओ। विनेबिलिटी का यहाँ पे कोई मुद्दा ही नहीं है सर। यहाँ पे बेशक कोई चीज गलती हमारे हाथ से टिकट देने में बेशक हुई है, मगर जो इनके जो गाड़ी में जो टिकट बटे ना सर, आप देखिए कैसा एक एक धड़ाधड़ इनके सीट्स गिरेंगे सर। इतना बुरा लग रहा है, आज जो हिंदू हृदय सम्राट के यहाँ पे जो सुपुत्र बेटे हैं बाला साहेब ठाकरे के, जो लड़के हैं उद्धव जी को, इन्होंने जीरो बना के रख दिया सर। शरद पवार जी, उन्हें सबने कम सीट दिए, सब में सीट जहाँ पे आज हमारी यहाँ पे जो उबाटा सेना कहते ना, उद्धव बाला साहेब ठाकरे सेना, वहां से एक भी सीट जीत नहीं सकती सर। ये तो हालत आज शरद पवार जी ने हमारे उद्धव ठाकरे जी की बना के रखा है सर। जिसको एक वर्ड मैं आपको एक सवाल पूछता हूँ सर, कि जो बैठे ना कुर्सी को कुर्सी लगाकर, एक बार कह दे क्या बाबरी का ढांचा, जो हमारे साथ जो वंदनीय बाला साहेब ठाकरे ने कहा था ना, मुझे गर्व है अगर वो सैनिक, वो अगर कार सेवक शिव सैनिक है तो मुझे उसका गर्व है। उद्धव ठाकरे आज कह दे, देखते मुसलमान कैसा वोट करते, क्या जो शिव सैनिकों ने किया उसका मुझे, मेरी गर्दन शर्म से नीचे झुक रही है। फिर देखते मुसलमान लोग ये आगाड़ी को कैसा वोट करते, ये आप लोगों को क्लियर करिए सर। उद्धव ठाकरे से सवाल पूछिए, जो आप उसको बाजू में लेके बैठे ना शरद पवार जी, क्या ढांचा गिराने वालों के बारे में ये गर्व करते हैं या शर्म महसूस करते, आप तो जवाब दीजिए सर। निजामुद्दीन जी जवाब दीजिए। आप इनसे एक बात पूछिए कि क्या मुसलमान इस देश का नागरिक नहीं है? सवाल का जवाब सवाल से नहीं, जवाब से इनके लोगों से पूछ रहे हैं या गर्व है? आप इसे वोट दिया तो इनके पेट में क्यों दर्द हो रहा है? क्या संविधान इनके दादा का बनाया हुआ है? क्या संविधान में मुसलमान वोट देने का अधिकार नहीं है? सवाल का जवाब दीजिए। डिसाइड करने वाले मुसलमान किसको वोट देगा? ये घटिया सड़ी की पॉलिटिक्स बंद करिए। उद्धव ठाकरे बाजू में बैठे पूछिए, आपको गर्व है या आपको शर्म आने वाले के साथ मुसलमान खड़ा है और उसको वोट करेगा, ये कौन होता है फैसला करने वाले? मुसलमान वोट क्यों दिया? इनके बाप दादा का वोट है, इनको देगा? ये देखो, इनमें दम नहीं है, ये बेईमान है। आपने एक बात अभी बजाज साहब, मैं आपने कहा ना कि पाकिस्तान और मुसलमान जिस दिन नहीं रहेगा, इनके हैसियत जमीन में मिट्टी में मिल जाएगी, क्योंकि ये मुसलमानों के नाम पर ही अपनी दुकान चला सकते हैं। ना इनके पास कोई प्लान है, ना डेवलपमेंट है, सारे बेईमानों की पार्टी आज बीजेपी है, जहाँ से भ्रष्ट क्राफ्ट जितने लोग हैं वो सब आज इनके साथ साथी है, सदस्य है। आज ये आरोप लगाते हैं कि मुसलमानों के वोट पर चुनकर आ गए। क्या मुसलमान इस देश का नागरिक नहीं है? क्या मुसलमान इस देश में संविधान को नहीं मानता? और अगर मुसलमानों ने उद्धव की पार्टी को वोट दिया तो हमारा तीनों पार्टियों का संगठन था, तीनों पार्टियों ने मिलकर चुनाव लड़ा, अकेले तो कोई नहीं लड़ा। इसलिए ये बात करना कि मुसलमानों के वोट पर आए, क्यों मुसलमानों के नाम पर आपको नफरत है? क्यों मुसलमानों से आपको नफरत है? आपको शर्म आनी चाहिए कि मुसलमान भारत का संविधान नहीं मानता? जवाब मुसलमान इस देश का नागरिक नहीं है सर। मुसलमान के नाम पर दुकान चलाना बंद कर लो, अपने डेवलपमेंट की बात करो। आप क्या देश को दे रहे हो? आप महाराष्ट्र को क्या देने वाले हो? बात करो, जवाब दीजिए। ये जो है आपकी भाषा गलत है, आपको माफी मांगनी चाहिए महाराष्ट्र की जनता से। चिल्लाओ मत, बोलिए बोलिए बोलिए। गढ़वाला साहब बोलिए। बाजू में आप बैठे हैं, आपको मैं एक बात पूछता हूँ। उद्धव ठाकरे जी जो मस्जिद का ढांचा तोड़ने में कार सेवकों के साथ थे, उसके लिए आपको गर्व है या शर्म है? अब मुसलमानों के सामने जाके ये महाविकास आघाड़ी की वोट कैसा मांगेंगे? अब मुसलमान आपको सवाल पूछेगा, आप गोधरा भूल गए, आप ढांचा भूल गए, आप वोट कैसा मांगेंगे? प्लीज जनता को बोलिए सर। आप जिसके बाजू में मांडी को मांडी लगा के बैठे है, जवाब दीजिए और जवाब ही दीजिए। हम सच्चे झूठे हमारे में छोड़ दीजिए जी। कहने का मतलब ये हुआ, इस देश में होने वाले दंगे आप करा रहे हैं, ये आप एक्सेप्ट कर रहे हैं ना? आप एक्सेप्ट करिए, दंगे हमने कराए, आप एक्सेप्ट करिए। आप कह रहे हैं ना गोधरा को भूल गए, इसका मतलब कि आपने गोधरा में लोगों को आपने मरवाया।
और आप जो है मुसलमानों के कातिल हैं, आप कह रहे हैं खुद, आप एक्सेप्ट करो देश महाराष्ट्र की जनता के सामने। जस्ट सी हाउ दिस मैन इज कॉट, ही वाज कॉल्ड, क्यों जस्ट से आप मेरे को बता, आप कह रहे हैं सामने से झूठ पकड़ा गया, गुजरात भूल गए क्या, गोधरा भूल गए क्या, कौन कह सकता है ये? प्रदीप सर, आप भारत के नागरिक नहीं हैं जो कांग्रेस भारत के संविधान को नहीं मानते, इनका झूठ वायरल करिए, इनके बाजू झूठ बोलने का काम करता है। एक सेकंड, बीजेपी के जनक है झूठों के। 28 लाख लोग आपका डिबेट देख रहे, उद्धव ठाकरे के लिए मुसलमान लोग मतदान करेंगे क्या? क्योंकि हमारे 100% करेंगे, जरूर करेंगे। ढांचा जो भारत के संविधान पर विश्वास करेगा मुसलमान उसको वोट करेगा। महाविकास आघाड़ी वो कोई भी अलायंस का उद्धव जी है, जो भारत के संविधान पर विश्वास करेगा संविधान छोड़िए। मस्जिद के जो मारकरी है उद्धव ठाकरे, जिसके कार सेवक हमारे खंदे को खंदा लगा के काम किए, महाविकास आघाड़ी उसको वोट करेंगी क्या? निजामुद्दीन सर, कंधे से कंधा हाथ रख के जवाब दीजिए। आप गलत सवाल पे जा रहे हो, आप सांप्रदायिकता की बात कर रहे हो, तो आप संविधान का विरोध कर रहे हो, आप देश के सुप्रीम कोर्ट को मानने से इनकार कर रहे हो, आप एक्सेप्ट कर रहे हो कि आप दंगाई हो, आप एक्सेप्ट कर रहे हो कि आप कांग्रेस कितना बड़ा ढोंगी है, आप खुद एक्सेप्ट कर रहे हो। इनका आवाज बारीक करिए, सुनिए ना, आज 28 लाख लोग आप एक्सेप्ट कर रहे हो वाली दारू वाला साहब, मैं एक्सेप्ट क्या कर रहा हूँ, सुनिए ना सर, मैं क्या, ये मेरी थोड़ी ना पप्पा की पार्टी है, आप दंगाई हो, सुनिए, आप कैसे कह सकते हो इस देश में मुसलमान किसको वोट करे किसको नहीं करे? सर, आपको वोट करे तो महाविकास आघाड़ी को, मुसलमान तुम्हारे वोट करने है, क्यों आए? मुसलमान देश के संविधान मानने वाले को वोट करता है। निजामुद्दीन जी सुनिए ना, संविधान मानने वाले, संविधान मानने वाले बड़े भाई, मेरे सवाल का जवाब दीजिए, उद्धव ठाकरे को आप लेके मतदान में जा रहे हो, आप मुसलमान से झूठे रहनुमा बने हो, आप ऐसे आदमी के साथ इलेक्शन में गए होंगे कभी? वन सेकंड, जो ये कहे कि मैंने दंगा कराया, सर ये देखिए बात नहीं करेंगे, ये चिल्ला पुकार करेंगे, क्योंकि इनका झूठ आज नेशन के सामने, आज नेशन भाव के माध्यम से कांग्रेस एक्सपोज हो चुका है, अपने नेताओं को झूठ बोलना एक्सपोज हो चुका है, आज इन्होंने ऐसे आदमी को साथ में लिया है अपने कन्वीनियंस के लिए, ये उद्धव ठाकरे का करियर खलास करेंगे, उद्धव ठाकरे आपके साथ थे तो बहुत अच्छे थे, वन सेकंड, उद्धव ठाकरे हमारे साथ आ गए तो अच्छे नहीं है, गर्व है हृदय सम्राट के बेटे हैं, उद्धव ठाकरे आपके साथ थे तो अच्छे थे, आज मुसलमान उद्धव ठाकरे बोल रहे हैं आपके पेट में क्यों दर्द हो रहा है? सर उद्धव ठाकरे जी को ये लोगों ने, ये शातिर लोग, मैं भेड़िया और कोहला कहता हूँ, आई कॉल देम जैकॉल एंड फॉक्सेस, इन्होंने एक उद्धव जी जो इतने सच्चे दिल के अच्छे आदमी है, उनको यहाँ पे लाके, उनको यहाँ पे गुमराह करके, इनको भला फुसला के उनका करियर जीरो कर दिया, इसे कहते हैं शरद पवार। उद्धव जी दूध पीते बच्चे थे इसलिए वो बहक गए, आप जो है देश के सबसे अकलमंद आदमी है और मुसलमान आपके साथ नहीं गया तो उद्धव जी के साथ सुन लिए। आज मैं गर्व के साथ कहता हूँ 28 लाख जनता, आप महाराष्ट्र की जनता से माफी मांगो कि आप दंगाई हो, आप कह रहे हो कि दंगे हमने किए, सर ढांचा गिरा है उसका गर्व है, हमें राष्ट्रीय स्वयंसेवक गर्व कहता है, गर्व हमको नहीं गर्व है क्योंकि हम देश के संविधान को मानते हैं, आपने देश के संविधान को की मर्यादा ताला लगाया, कल्याण सिंह ने आपने उसको ताला लगाया, इंडिया में आपने 40 साल वो मंदिर को ये सब बातें करना भूल जाओ, अली दारू वाला साहब जिस दिन मुसलमान और पाकिस्तान और गाय और गोबर की बात आप छोड़ देंगे उस दिन आप जीरो हो जाएंगे, जीरो छोड़ दीजिए सर, हो गया, इस देश का हिंदू सब आपकी हरकतें जान गया है, वो कभी आप गलत काम नहीं करता, सब साथ में मिलकर इस देश को बढ़ाएंगे और आप फिर पैदल हो जाएंगे। ठाकरे का फेस को आप सीएम कैंडिडेट डिक्लेयर क्यों नहीं करते? आप मुसलमानों के सामने उद्धव ठाकरे को मुसलमानों का रहनुमा करके आपने खड़ा किया, आप उन्हें सीएम कैंडिडेट का फेस डिक्लेयर क्यों नहीं करते? आपने उन्हें ये आप तय करेंगे कि इसका मुख्यमंत्री कौन बनेगा, ये हमारी नेता तय करेंगे, आप आपके हैसियत में हमारा जो है मुख्यमंत्री तय करें, ये हमारे दल चुनाव लड़ रहे हैं, जनता को संबोधित करो, आप सुप्रीमो है वो तीनों सुप्रीमो चुनाव के बाद तय कर देंगे कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, आपके कहने से हम मुख्यमंत्री नहीं बनाते, जनता को संबोधित करो, आपके कहने से मुख्यमंत्री नहीं बनाते, ना ही हमारी पार्टी में आप किसी बेईमान को एंट्री देते हैं, आपने आतंकवादियों से लेके बेईमान से लेके डाकू से लेके चोर से लेके सबको आपने अपनी पार्टी में शामिल किया, कलमा पढ़ने वाले से ये आदमी ने झूठ बात कराया, सर सुनिए मेरी बात, आज कांग्रेस कलमा पढ़ने वाला झूठ नहीं बोलता, आप जैसे धोखेबाज जो है जो धर्म परिवर्तित करके
यानी मुसलमान अगर उद्धव को मदद करे तो बेईमान, और आप जो है दंगा कराओ तो आप देशभक्त। अरे बोलिए ना, बोलिए ना, हमें देश के संविधान में कहा लिखा है कि मुसलमान उद्धव को ना करे? सर भारत के संविधान में दारू वाला आप मेरे को बताओ, भारत के संविधान में कहीं लिखा है कि मुसलमान संविधान को रखिए? बोलिए, हमें उद्धव ठाकरे पे गर्व है, वो मुसलमान के रहनुमा है। बोलिए ना सर, आप बोलते क्यों नहीं हो? हमारे लिए इस देश का हर नागरिक रहनुमा है। दारू वाला जो इस देश के संविधान को मानता है वो हमारे लिए रहनुमा है। जो इस देश का संविधान मानेगा, जो इस देश में सबके लिए न्याय करेगा, वो हमारा रहनुमा है, वो भी हो सकता है। लेकिन चलिए सर, वी नॉट गेटिंग एनीवेयर टॉलवुड समझते दरवाला साहब, वी नॉट गेटिंग एनीवेयर विद दिस। ठाकरे जी के चेहरे पे मांग रहे हो दरवाला साहब और निजाम साहब, आप दोनों जो हैं अपने स्टैंड पर कायम रहेंगे, लिहाजा एग्जैक्टली दे आर लायर्स। सर आप ये बताएं कि क्या अजीत दादा पवार अब भी एनडीए में रहेंगे या नहीं रहेंगे? सर कल तक क्या होने वाला? 110%। क्योंकि सर मुझे तो अजीब खबर आ रही है। सर प्लीज, मुझे अभी जो खबर आई है, सर आई हैव जस्ट गॉट सम न्यूज, एक सेकंड सर। दिल्ली, द लीडरशिप इन दिल्ली हैज टेकन अ वेरी सीरियस व्यू व्हाट हैज हैपेंड। जो नवाब मलिक साहब को जो ऑफिशियल टिकट दी गई है, दे हैव टेकन अ वेरी वेरी सीरियस व्यू। देयर माइट बी सम ड्रास्टिक डिसीजन टुमारो। दरवाला साहब 100%, it's a non-starter, it's a non-subject, we care to hoots about Nawab Malik. I have done debates for 2 years, I have done the debates on Patrawala Chal, I know the facts and figures, whether it is proven in court or no, my stand is not going to change. I told you on the opening remark, my head is hanging in shame, and Ajit Dada Pawar needs to rethink about it. Lots of things need to be rethink about it. Your friend has called up Delhi. We are a party with a difference, the high command will take. 5 तारीख तक है, क्या क्या नॉमिनेशन वापस आते, क्या क्या नए जाते, सर देयर लॉट्स टू हैपन, लॉट ऑफ वाटर नीड्स टू। सर योर फ्रेंड इन द आरएसएस, द जेंटलमैन यू रिपोर्ट टू, हैज हैड अ लॉन्ग कॉन्वर्जेशन एंड ही हैज हैड अ लॉन्ग कॉन्वर्जेशन विद द पीपल इन दिल्ली, एंड आई हैव जस्ट बीन टोल्ड दिस इज नॉट गोना गो अवे इफ मिस्टर अजीत दादा पवार एंड नवाब मलिक एंड एवरीबडी एल्स थिंक्स दैट दे गोना गेट अवे विद दिस, दे नॉट, आई डोंट थिंक सो। मुझे नहीं लगता कि बीजेपी इसको बड़े आराम से नजरअंदाज कर देगी, ऐसा नहीं होने वाला। तो दरवाला साहब, आपके मुताबिक एनडीए को कितनी सीट मिलने वाली है सर? सर ओवर हियर आई विल टेल यू वन थिंग सर, एनडीए कितना सीट, या फिर यू नो आई नेवर डू। आपने जब कहा था हरियाणा में आप हार रहे हो, मैं हाथ जोड़ के आपको बोला सर आप सही, सर मैं मानता हूं, सर मैं मानता हूं आप हार रहे हो, मैं आपसे जाके सर आपका जो बदवा है ना वो हमारे लिए आशीर्वाद है सर। सर मैं मानता हूं, मैंने एक्चुअली बोला था कि आप हार रहे हैं, वेरी फ्रेंकली। और डिफरेंस कितने का था सर, आप ये देखिए ना, यू आपको 39.9% वोट मिले, कांग्रेस को 39.4% वोट मिले, 0.5% का डिफरेंस था सर। रनअवे सक्सेस, बट दैट इज सेम थिंग इन द लोकसभा में, ये देखा हमने महाराष्ट्र में 1% जो एमवीए में सिर्फ लेस देन 1% का फर्क था, बट 31 और 17 में टर्नआउट हो गया। बट व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज, दरवाला साहब, ये जो डेवलपमेंट के एजेंडा देवेंद्र फडणवीस जी कह रहे हैं, आपको दिखता है डेवलपमेंट, समृद्धि महामार्ग को देखो, शक्तिपीठ हाईवे को देखो, विदर्भ में बैंबू इंडस्ट्री को देखो, यू नो जैसे हुंडई प्लांट चकन में देखो, तो ये डेवलपमेंट आपको दिख रहा है, एयरपोर्ट दिख रहा है, इरिगेशन प्रोजेक्ट दिख रहा है, फिर भी जो आरोप आप पर लगा दिया है कि यू नो आप अडानी प्रेमी हो हर प्रोजेक्ट्स, बिकॉज ये 4-5 इंडस्ट्रीज हमने देखा, आरआरपी सेमीकंडक्टर, हुंडई, ग्रीन मोबिलिटी, परनॉड है, अवांडा, इसके बाद भी कांग्रेस ये क्यों कह रहा है कि आप अडानी के एजेंट हो? सर प्रदीप सर, जस्ट यू नो आई विल वाइंड इट अप इन अ वेरी प्रैग्मेटिक एंड अ वेरी सेंसिबल वे। राजीव सर माइट अग्री विद व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू, वी ऑलवेज टाइम एंड अगेन कीप टॉकिंग अबाउट अडानी एंड अंबानी। Sir, Adani and Ambani did not start business in 2014. They are there since inception. Gautam ji has been doing business much before we came into power. This company cannot stand overnight. Sir, let me tell you one thing. What is happening, this earth-shattering senses that we are seeing nowadays, the business that they are doing, the contracts that they are winning are all transparent. Over here, there is an ethic, there is a business. This small Hindenburg, stupid, someone sitting like 4 people in the office,
are trying and accusing, and Congress is picking up, is hand picking and trying to target Adani ji and Ambani ji, is not fair. By the way, let me tell you something. There are investors, there are old people whose money is at stake. We should be very responsible. I speak very responsibly. About Nawab Malik ji, where Rajiv sir said about Rajiv sir's background, I know, and the reason why I respect Rajiv sir is, jaisa maine 5 saal Indrish ji ke karyalay mein kaam kiya, being a businessman, Rajiv sir has put in much more time than me working for some pracharak, which name, if he deems fit, he can tell. Inko malum hai sir, yahan pe kya hota hai. Wrong is wrong. It will no compromise. We say we are people with difference. Nevertheless, time lagega, magar aap correction zarur dekhenge. Aur Maharashtra jo booming hai sir, aaj yahan pe economy yahan pe on track lane ka hum kaam kar rahe. Deshak Ladli Behan Yojana, ye election gimmick nahi hai. कांग्रेस से मैंने दो सवाल पूछे, लास्ट टाइम भी इन्होंने जवाब नहीं दिया, क्या अगर ये सत्ता में आते हैं तो ये लोग लाडली बहन योजना चालू रखेंगे या बंद करेंगे? ये इनको कोई अगर मैं डायरेक्ट सवाल पूछता हूँ तो ये कुछ तीसरी बात करते, मुझे झूठा, हमारे बाप दादा को ब्रिटिश का चमचा कहते. जब इनको मैं पूछता हूँ, उद्धव जी को आप मुसलमानों का रहनुमा करके इंडोर्स करते हो क्या? क्योंकि हमारे कार सेवकों के साथ माननीय वंदनीय बाला साहेब ठाकरे, उद्धव जी ठाकरे, आदित्य ठाकरे, खांदे को खांदा लगा के राम जन्मभूमि का स्थापना करने में हमारा जितना श्रेय है, उससे ज्यादा श्रेय शिवसेना का है. क्योंकि जब हमारे दो सीट थे, जब हमारी हैंड होल्डिंग, हमारी उंगली वंदनीय बाला साहेब ठाकरे ने पकड़ी है सर. तो ये सब सवाल जनता पूछती है सर. मुसलमान लोग ये पूछते क्या आपने कन्वीनियंस के लिए यहाँ पर उद्धव जी को लाया, जो हमारे पार्टी के, जो भगवाधारी है, जो हमारे साथ अलायंस है, हमारे साथ नेशनल पार्टनर है सर, इनको मुसलमान एक्सेप्ट करेंगी क्या? महाविकास अघाड़ी के पास कांग्रेस और उद्धव बाला साहेब सेना जो है, ये इनकी लाइबिलिटी है सर, ये इनको लेके डूबी है. निजाम साहब आप बताएं, पीपल रियलाइज इट. निजाम साहब और सच्चे दिल से सर, कि महाराष्ट्र में पिछली बार मुसलमानों ने इनको पटकनी दी है और हरा दिया है जी. इस बार भी मुसलमान पूरी ताकत के साथ या हमारे एमबीए के साथ खड़ा है, चाहे वो उद्धव ठाकरे की पार्टी का कैंडिडेट हो, चाहे शरद चंद पवार जी के पार्टी का हो, चाहे कांग्रेस का हो. मुसलमान देशभक्त है, देशद्रोही नहीं है, और इनकी नजर में मुसलमान जो है देशद्रोही है. तो जिसकी नजर में मुसलमान देशभक्त है, उसके साथ मुसलमान ताकत से खड़ा है. मुसलमानों के लिए उद्धव मानवीय रखते, मुसलमानों के लिए देश का संविधान महत्व रखता है. डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर का संविधान महत्व रखता है, क्योंकि उद्धव ठाकरे ने शपथ लिया था और उस शपथ का पूरा पूरा उन्होंने निर्णय करके दिया इस राज्य में. इसलिए इन बेईमानों से कोई मुसलमान इनके साथ नहीं जाएगा. ये लाख झूठे वादे करते रहे, वो महाविकास अघाड़ी के साथ खड़ा है. जैसे लोकसभा में इनको पटकनी दिया, वैसे विधानसभा में भी हम इनको आगे तक भेज देंगे. आप देख लेना, तो कल से कार्यकाल खत्म होने के पहले जब उनकी सरकार थी, तो औरंगाबाद को उनने संभाजी नगर किया, उन्होंने उस्मानाबाद को धाराशिव किया सर, इसके बारे में आपका क्या व्यक्तित्व है सर? जो ये दो सिटीज को जो आप लोग जपसते थे, इतना आप मानते थे, इसका नामीकरण आप लोग ने किया, इसके बारे में बोलिए. आपकी कैबिनेट ने किया सर, कोर्ट ने किया, झूठ मत करिए. इस देश में बीजेपी को छोड़कर बाकी सारे लोगों को संविधान पर भरोसा है, तो वो बहस आप करा के हिंदू मुस्लिम नहीं कर सकते हो. अब इस राज्य का हिंदू मुसलमान एक हो गया है. अब लाख कोशिश कर लो दारू वाला साहेब, अब मुसलमान बढ़ता नहीं है, वो माबिन के साथ खड़ा है. आप और कोशिश कर लो, थोड़ी नाक रगड़ लो, शायद हो सकता है दो चार मुसलमान इधर उधर आपको दलाल वाले मिल जाएं. बाकी 99.9% मुसलमान इस देश के संविधान को मानते हैं, और जो महाविकास अघाड़ी की होगी उसके साथ ताकत के साथ खड़ा है, क्योंकि वो संविधान के तहत चलने वाली सरकार है. निजाम साहब कितनी सीटें आ रही सर? हम 200 के पार करेंगे इनको, 200 के पार पर देख लेना है. जैसे हमने लोकसभा में किया, दारू वाला साहब की ताली बजा रहे हैं. अरे दारू वाला साहब की ताली बजा रहे हैं, कर लीजिए, आपके सामने आ जाएगा. इसको इसको प्रिजर्व करके रखेंगे साहब.
इसको प्रिजर्व करके रखिए, जिस दिन रिजल्ट आएगा हम दारू वाला साहब के साथ ही पार्टी करेंगे। क्या बात है उद्धव ठाकरे जी, बताओ न्याय कर देना, न्याय कर देना उद्धव ठाकरे जी को, उद्धव ठाकरे जी को सीएम बना देना। निजामुद्दीन जी जितनी सीटें जीत के आएंगे उतनी माला लेके आएंगे इनको पहनाने के लिए। उद्धव उद्धव जी को सीएम बना देना, थोड़ा थोड़ा उतना उनको सपोर्ट कर। नसीब है जिसके यहाँ, हमारे यहाँ एक सिस्टम है, आपने देखा होगा 25 वर्षों से हमारा अलायंस चलता है। हमारे अलायंस में जब हम सिर्फ 3 पार्टियों 2 पार्टियों का अलायंस था, आज 4 पार्टियों का अलायंस है। जब चुनाव हो जाएगा तो हमारे यहाँ इनकी तरह पेट में मनोर नहीं बनता सीएम कौन बनेगा। अरे इसी राज्य का आदमी सीएम बनेगा जिस राज्य में हम रह रहे हैं, बाहर से नहीं आएगा, बाहर से आयात करके हम सीएम नहीं लाएंगे। 200 महाराष्ट्र से ही सीएम बनेगा और हमारी पार्टियों में से ही बनेगा। 200 से ज्यादा सीटें आएंगी एमबीए की। और जहां तक दारूवाला साहब का सवाल है, दारूवाला साहब जो भारतीय जनता पार्टी के ऑफिशियल स्पोक्सपर्सन हैं, उन्होंने क्लियर कट ये कहा है कि भाई देखिए कितनी सीटें आएंगी उसके बारे में बात नहीं करेंगे, लेकिन सरकार हमारी बन रही है एनडीए की, सीधी साधी बात। और मेरी तरफ से जो जानकारी है, यानी प्रदीप जी और मेरी तरफ से, मैं आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी ने बहुत गंभीरता से लिया है इस विषय को, क्योंकि देखिए साहब आरएसएस बहुत डिस्टर्ब्ड है। उन्होंने बहुत मैसेज, एक बड़ा स्ट्रिक्ट मैसेज भेजा है दिल्ली को कि भाई साहब इसको टॉलरेट मत कीजिए। ये जो नवाब मलिक साहब ने जो जो ऑफिशियल कैंडिडेट बन गए हैं अजीत दादा पवार की तरफ से, वो जरा कुछ ज्यादा हो गया, ऐसा राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ ने कहा है। फिलहाल आप दोनों को एक बार फिर धनतेरस की बहुत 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 शुभकामनाएं, लक्ष्मी जी की बहुत वर्षा हो आप दोनों के घरों में, और थोड़ी बहुत हमारे घर में भी आ जाए आपकी तरफ से। थैंक यू सो मच, धनतेरस की शुभकामनाएं दोनों को। आप दोनों, आप सबको भी दीपावली की बहुत बधाई जी। सर दीपावली के पहले तो मिलेंगे ना, कल तो मिलेंगे? यस सर, जरूर मिलेंगे, जरूर मिलेंगे। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। गुड नाइट, थैंक यू। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय हिंद, जय हिंद, भारत माता की जय। थैंक यू। वेल यू यू हैड टू वेरी कमिटेड एब्सोल्युटली स्पोक्सपर्संस एंड थैंकफुली डिड नॉट डिटीरियरेट totally into a slanging match. For a short while it did, but it wasn't really a slanging match. Yes. It was nice. It was very nicely done. Whatever it is, from whatever information I've got, Pradeep ji, the RSS has taken a very, very serious view of what has taken place with regard to Mr. Nawab Malik's nomination, official nomination. He's the official candidate of the Ajit Dada Pawar NCP from Shivaji Nagar, Mankhurd. And I think by tomorrow we'll get a proper reaction. And it will be a very strong reaction. Yes, it will be. It will be a very, very strong reaction. And whatever the organizer, whatever the organizer magazine has been writing about, right from day one, right from the time that they lost the Lok Sabha elections in Maharashtra, or rather the BJP didn't do so well in the Lok Sabha elections in Maharashtra, where the RSS asked again and again, why did you take Ajit Dada Pawar with you? I think those questions are likely to resurface. That's my opinion. Bilkul, absolutely. I mean, this is a lot of explanation to sue. Our BJP ke har pravakta, right from top leadership to the lowest person rank and file mein, sab is cheez ka virodh hai. They can't digest it. They said impossible. Ye kaise hoga? Hoga to virodh karenge. Aur virodh karne ka waqt aaya. It depends how the BJP reacts to it. Kyunki dekhiye sab, hame officially react na. Hum logon ko ye aapatti nahi hai kaun khada ho raha kaun nahi ho raha. Kyunki let's be very clear. Nawab Malik ke sab aarop hain. नाम नवाब मलिक जी के खिलाफ आरोप हैं कि आपका दाऊद के साथ कुछ लेना देना था, इसके साथ था, उसके साथ था। NIA investigation, sir. NIA is investigating him. I mean, it's not a small thing. That's right. But nothing has been proven yet. He has not been held guilty by the court. But he stayed 17 महीना जेल में था सर। जेल में थे। 17 months. और लेकिन प्रदीप जी तो इनकी तो सेहत खराब थी। One lung had collapsed, kidney had collapsed, liver काम नहीं कर रहा था। Absolutely. और जिसकी वजह से इनको बेल मिली, और ये भी कहा गया था कि भाई ये इनको अस्पताल में ही रहना है और घर के अंदर ही हॉस्पिटल बना रखा है इनके लिए, तो ये तो चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव ही नहीं लड़ रहे, अपनी साहबजादी का भी प्रचार करने के लिए जाएंगे। कैंपेन वो सना जो दिख रही है पीछे, और जो वो तो जीतने वाली, इनफैक्ट नवाब मलिक भी जीतने वाले। Let's be very clear. Two assured seats of Ajit Pawar. I think that's the reason, which clearly shows desperation on the part of Ajit Dada. क्योंकि अजीत दादा को मालूम है चलो दो सीट तो आएगी, बाकी आए ना चार पांच और निकल जाएंगे शायद, गोगवले, दीपक केसरकर, उदय सामंत,
फिर वो वेरियस सम टॉल लीडर्स ऑफ देयर्स, छगन भुजबल हो गए. आई होप अजीत दादा पवार इज एबल टू विन हिज ओन सीट. दिलीप वलसे पाटिल सर, दैट इज डाउटफुल सर, अपनी सीट जीत पाएंगे? दैट इज डाउटफुल, बट आई थिंक छगन भुजबल, दिलीप वलसे पाटिल, दीपक केसरकर, उदय सामंत, गोगवले, तो ये शायद यू नो दे आर लीडर्स ऑन देयर ओन राइट. एंड कोई भी पार्टी के सिंबल हो और जीशान सिद्दीकी जीत जाएंगे लग रहा है सर. जीशान सिद्दीकी साहब भी जीत जाएंगे मुझको ऐसा लग रहा है. अब एकनाथ शिंदे जी के वहां पर कैंडिडेट खुद खड़ा है जी. एंड जीशान सिद्दीकी लास्ट टाइम वन बाय ओनली 5000 वोट्स. 5700 सर पूरा बताइए ना. 5700 तो जो भी है, लेकिन इस बार क्या है कि सिंपथी उनके साथ है, लोगों का स्नेह उनके साथ है, मुझे लगता है कि खुद निकल जाएगी सीट, ऐसी बात नहीं, मुझको ऐसा लग रहा है. लेकिन ये दो सीटें पक्की हैं, ये सेफ सीट है दोनों. ये नवाब साहब की जो सीट है शिवाजी नगर मानखुर्द की, और उसके साथ वाली जो अनुशक्ति नगर वाली जो सीट है, दोनों सेफ सीट हैं, बड़े आराम से निकलेंगी. यहाँ तो अगर ये इंडिपेंडेंट भी खड़े हो जाएं तब भी जीतेंगे, सीधी सारी बात है, सबको मालूम है. अब इसमें बीजेपी क्या करती है क्या नहीं करती वो तो देखने को मिलेगा. कल सुनने में आया है कि बड़ी गंभीरता से लिया है सबने, और वो गंभीरता के बाद क्या एक्शन होता है उस पर, सिर्फ स्टेटमेंट नहीं प्रदीप जी, व्हाट विल बी द एक्शन. आई वांट टू सी दैट. अमित शाह विल हैव टू रिस्पोंड टू दिस, दैट्स राइट. एनआईए इतने सेंट्रल एजेंसी जो इस पे कार्रवाई किए और टैग लगा दिए कि देश के दुश्मनों के साथ इनका व्यवहार है. सर ही इज अजीत दादा पवार इफेक्टिवली अ शोन द मिडिल फिंगर टू द बीजेपी. उन्होंने कहा क्या करोगे तुम मेरा, मैं तो खड़ा कर रहा हूँ उनको. So what if the BJP opposes, then we'll have a lot of action before the election ends. That's right. That is absolutely right. So, अब जैसे दारूवाला साहब ने हिंट दिया कि 5 तारीख तक है विड्रॉल की डेट जो है, मुझे नहीं लगता कि नवाब साहब विड्रॉ करेंगे, नवाब मलिक साहब, मुझको नहीं लगता है. In any event, what do I know? That's just about it as far as we are concerned. This show, आज के शो में सिर्फ इतना ही. आप देखते रहें नेशन नाउ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें. प्लीज डू सब्सक्राइब टू द चैनल, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, डिसलाइक भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं आई तो, और कमेंट जरूर भेजें. बहुत सब लोग बोल रहे हैं जय गुरुजी, प्रणाम गुरुजी, पता नहीं क्या क्या कुछ बोल रहे हैं, इतने सालों के बाद दिखे हो टीवी के ऊपर. तो आई होप वी हैव हिम ऑन अ रेगुलर बेसिस, बट दैट्स जस्ट अबाउट इट फ्रॉम बोथ प्रदीप जी एंड माई सेल्फ. आप सब लोगों को धनतेरस की एक बार फिर बहुत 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 शुभकामनाएं, दीपावली की भी बहुत बहुत शुभकामनाएं. कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार. जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, हर हर महादेव, हर हर महादेव, जय सियाराम, भारत माता की जय. जय हिंद.